हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरे चैनल में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों, होप यू आर ऑल वेल। तो दोस्तों, मैं आज काढ़ा बनाकर दिखाऊंगी। अभी बरसात का मौसम है, सर्दी जुकाम तो होती है और कोरोना भी चल रहा है, इसीलिए आज मैं काढ़ा बनाकर दिखाऊंगी। ये सुबह शाम दोनों टाइम पी सकते हैं, तो इसीलिए आज मैं काढ़ा बना रही हूँ। तो काढ़ा बनाने के लिए मैं 4 कप पानी लेंगे, इसको ओवन में उबालने देंगे। और तुलसी पत्ता लेंगे, अदरक लेंगे 6 to 7 पीसेस, लौंग लेंगे 2-3 पीस, दालचीनी लेंगे 2 पीस और मरीच लेंगे 4-5 पीस। तो ये 4 कप के लिए है। इतने सारे इंग्रेडिएंट्स लेके इसको पीसना है। तुलसी पत्ता और ये हनी को मैं लास्ट में देंगे और तुलसी पत्ता को भी लास्ट में देंगे। तो अभी मैं लौंग, मरीच, दालचीनी और अदरक को मैश करूँगी। देखिए इस तरह होगा। अभी उबालते हुए पानी में मैं इसको डालूंगी। अभी तुलसी पत्ता को मैं मैश करूंगी। तुलसी पत्ता लास्ट में देना है, क्योंकि तुलसी पत्ता दे के उबालना नहीं चाहिए। और देखिए मेरा जो कढ़ा है तैयार हो गया। अभी मैं उसमें डाल रही हूँ तुलसी पत्ता। तुलसी पत्ता देने का बाद मैं ओवन पूरा गैस ओवन बंद कर दूंगी। उसका बाद मैं तुलसी पत्ता को ऐड करूंगी और हनी को ऐड करूंगी। बस तैयार हो गया काढ़ा। तो दोस्तों, ये काढ़ा सुबह शाम दोनों टाइम पी सकते हैं। तो कैसे लगा मेरा वीडियो? अभी इसको एक छाननी में छान कर पीना है। ये बहुत ही अच्छे है सर्दी जुकाम के लिए। तो दोस्तों, घर में ज़रूर बना के पीना और कैसे भी लगा वीडियो ज़रूर बताना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ओके, बाय बाय।